ऑस्कल्टेटरी एरिया ऑफ द हार्ट, ए बी सी डी ऐसे सवाल पूछा जाता है। ए फॉर एओर्टिक एरिया हो जाएगा, बी में ऑस्कल्टेटरी एरिया ऑफ द हार्ट, ए फॉर एओर्टिक एरिया, पी फॉर पल्मोनरी एरिया, टी फॉर ट्राइकस्पिड एरिया, एम फॉर मिट्रल एरिया। आप तुम निमोनिक होगा आप तुम, इसको क्वेश्चन में देंगे ए बी सी डी। ए आप तुम, ए में एओर्टिक एरिया, पी में पल्मोनरी एरिया, टी में ट्राइकस्पिड एरिया, एम फॉर मिट्रल एरिया।